तो गाइज मैं आप लोगों का एक नया चीज़ सिखाता हूँ। देखिए इस तरह के जो घास होते हैं ना, ये चिकना वाला घास, इसको ऐसे लीजिए, हाथ में ऐसे करके पकड़िए, इसको ऐसे सटा लीजिए और इसको दोनों हाथों को इस तरह सटा के, और देखिए अब आप बहुत सारे का आवाज़ निकाल सकते हैं। देखिए Mm-hmm.